गाय जंगल में घूम रही थी। अचानक गाय की नजर नागिन के बच्चे पर पड़ती है। बच्चे की हालत बहुत खराब थी, वो घायल था और दर्द से तड़प रहा होता है। गाय को उस पर दया आ गई। गाय उसे अपनी गुफा पर ले गई और उसके जख्मों पर दवा लेकर लगाई। इसी तरह कई दिन बीत गए थे। गाय बच्चे का माँ की तरह ख्याल रख रही थी। धीरे धीरे नागिन का बच्चा भी अब ठीक हो रहा था। कुछ दिनों बाद बच्चा पूरी तरह ठीक हो गया। बच्चा इतना छोटा था कि उसे माँ पिता के बारे में कुछ नहीं पता था। गाय नागिन के बच्चे का ख्याल रख रही थी, इसीलिए वो गाय को ही अपनी माँ समझने लगा। देखते हैं कौन कौन गाय माता के लिए एक लाइक करेगा।